जय जिनेन्द्र। एक समय की बात है, गणधर गौतम स्वामी आनंद श्रावक के यहाँ गोचरी के लिए पहुँचते हैं। तब आनंद श्रावक बड़े ही भाव और भक्ति के साथ उन्हें गोचरी बहराते हैं और कहते हैं कि प्रभु, मुझे अवधि ज्ञान की प्राप्ति हुई है। परंतु गौतम स्वामी उनसे कहते हैं कि श्रावकों को इतना दूर तक का अवधि ज्ञान नहीं होता है, और ऐसा कह के वे पुनः अपने महावीर स्वामी के चरणों में पहुंच जाते हैं। तब महावीर स्वामी गौतम स्वामी से कहते हैं कि हे गौतम, वाकई में आनंद श्रावक को अवधि ज्ञान की प्राप्ति हुई है और इसके लिए आपको उनसे समायाचना करनी चाहिए। तब गौतम स्वामी, जो प्रभु महावीर के प्रथम शिष्य है, प्रथम गणधर है, जिनको 14 पूर्वों का ज्ञान है, जिनके अंदर 50,000 केवल ज्ञानी शिष्य हुए हैं, जिन्होंने द्वादशांगी का प्रथम सजर्ग किया है, ऐसे गौतम स्वामी अपने अभिमान का त्याग करके तुरंत आनंद श्रावक के यहाँ क्षमायाचना के लिए पहुँच जाते हैं। तो देखिए, गौतम स्वामी के अंदर विनय गुण कितना रोम रोम में पल्वित हो रहा था। तभी वे अपनी गुरु की आज्ञा का पालन किए, तुरंत आनंद श्रावक के यहाँ पहुँच गए समायाचना करने। वे चाहते तो बाद में भी समायाचना कर लेते, बेले का पार ना करना था, गोचरी पानी करके आहार लेके फिर समायाचना कर लेते, किंतु उन्होंने अपने गुरु की आज्ञा को प्रमुखता दी और उसको पहले माना है। ऐसे ही प्रभु महावीर स्वामी ने भी हमें जाते जाते अपनी अंतिम देशना में उत्तराध्यान सूत्र में विनयवान होने के ही गुण हमको सिखाए हैं। उन्होंने भी अपनी अंतिम वाणी उत्तराध्यान सूत्र के प्रथम अध्ययन में विनय का पाठ दिया है और वे फरमाते हैं, आणाए देश करे, आणाए देश करे, गुरु मुवाए कारये, इंगाई गार संपन्ने से विनयीति उच्चई। जो आज्ञा का पालन करता है, जो निर्देश का पालन करता है, जो सेवा करता है, जो पर्युपासना करता है, जिसके अंदर इंगित होने का ध्यान है, जिसे आकार भी पता है, वही शिष्य गुरु की आज्ञा का पालन कर सकता है और उसी के अंदर ही विनय गुण होने के सारे लक्षण दिखाई दे सकते हैं। तो प्रभु महावीर भी हमें विनयवान होना ही सिखाया है। प्रभु कहते हैं कि विनय शांति का मूल मंत्र है। विनय ऊंचे उठने के लिए प्रथम सीढ़ी है। आजकल जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हमें समझाते हैं ना कि बी हम्बल, बी डाउन टू अर्थ, बी ग्रेटफुल फॉर वॉट एवर यू गेट, तो ये सब चीज़ें हमें प्रभु महावीर ने सैकड़ों वर्षों पूर्व ही बता दी थी। जब हम ऐसी आगमवाणी पढ़ते हैं जिनके अंदर छोटे छोटे दृष्टांत हमको मिलते हैं, उनमें छोटी छोटी बातों से हम समझ सकते हैं कि एक इंसान को, एक मानव को कैसा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ साधु संत के लिए ही ये बात कही है, जनरली कोई भी इंसान हो, उसे इस तरीके के गुण अपने अंदर पल्लवित करने चाहिए। तो प्रभु कहते हैं कि विनय होना सबसे प्रमुख लक्षण है एक इंसान के लिए। और एक अंग्रेजी में भी कहावत है ना कि मॉडेस्टी इज़ द सिटाडल ऑफ ऑल वर्च्यूज़, ऑल ब्यूटीज़, यानी विनय सद्गुणों का किला है। जब आपके अंदर विनय गुण आ जाता है तो सारे सद्गुण अपने आप से आपके अंदर समाहित होने लगते हैं। तो एक विनयवान होने का प्रथम गुण एक शिष्य के अंदर होना चाहिए। तो ये विनय होना हम कैसे समझ पाएंगे कि हमारे अंदर भी विनय जागृत हो गया है? तो अपनी ही 4 पंक्तियों के द्वारा मैं ये कहना चाहूँगी, झुके जब शीश नम होकर समझ लेना विनय जागा, झुके जब शीश नम होकर समझ लेना विनय जागा, दिखे हंसता जो गम सहकर समझ लेना विनय जागा, दशा हो या दिशा कोई, दशा हो या दिशा कोई, गिला सब दूर रखता हो, दशा हो या दिशा कोई, गिला सब दूर रखता हो, रखे समता विषम पाकर समझ लेना हृषम जागा, रखे क्षमता विषम पाकर समझ लेना विनय जागा। जय जिनेन्द्र।